नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ रीता सक्सेना। साई किड्स स्टडी से मैं आपका स्वागत करती हूँ। इन छोटे बच्चों को मैंने अभी स्मॉल लेटर में अल्फ़ाबेट सिखाई है। अपना अपना लिखेंगे बच्चों, अपना अपनी कॉपी में देखिए। अब मैंने बोला है RAT रैट, RAT रैट, T RAT रैट। स्मॉल लेटर में ए बनाएंगे T RAT रैट। इसके नीचे बनाएंगे CAT कैट। इसके नीचे वाले सेकंड नंबर पे बनाएंगे CAT कैट, CA स्मॉल लेटर में ए बनाएंगे, फिर बनाएंगे T CAT कैट, CAT कैट। अब बनाएंगे MAT मैट, M कैपिटल में बनाएंगे, M कैपिटल में बनाएंगे। उसके बाद A बनाएंगे, फिर T बनाएंगे, MAT मैट। A स्मॉल लेटर में A, फिर बनाएंगे T MAT मैट, T। इसके बाद बनाएंगे M बनाइए, M फॉर मैंगो, MAT मैट। अब आगे लिखेंगे BAT बैट, BAT बैट, BAT बैट, B फिर स्मॉल लेटर में A T BAT बैट, BAT बैट, रैट कैट मैट बैट। अब बनाएंगे HAT हैट, H कैपिटल में H बनाएंगे, फिर स्मॉल लेटर में A T HAT हैट, HAT T। ये छोटे बच्चे हैं, इनको समझाना पड़ता है कि हाँ ये कौन सा लेटर बना है, इसमें हमें क्या लिखना है। सबसे पहले बना है हमारा रैट, फिर बना है कैट, फिर बना है नेट बैट और हैट। अब हम आगे लिखेंगे PAT पैट, PAT पैट, PAT पैट, T स्मॉल में बनाएंगे, फर्स्ट लेटर कैपिटल में बनाते हैं T T बनाइए। और T में लाइन खींचेंगे, ये आपका L लग रहा है, सब में T में लाइन खींचेंगे। T अच्छे से बनाइए। अब वो साउंड ऑफ O COT, C